एक बाजार में लोग शॉपिंग कर रहे होते हैं। तभी एक डेंजरस बंदर आ जाता है और फलों के थैले उलट देता है। जब एक आदमी अपना थैला सीधा करता है तो बंदर उस आदमी की टोपी छीनकर अपने सर पर पहन लेता है। सब लोग डर भी जाते हैं और हंसते भी। बंदर उनको बहुत तंग करता है, इधर उधर कूदता है और शोर मचाता है। सब लोग कहते हैं, हम तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हैं। फिर बंदर एकदम किंग जैसा स्टाइल मार के चल देता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।